Hello my beautiful friends, welcome back MacTovi channel। एक्चुअली बेबी की तबीयत ख़राब होने की वजह से शादी का वीडियो नहीं ला पाया, उसके लिए सॉरी। और आज तो भी आप लोग के लिए एक थोड़ा छोटा सा टिप्स लाई हूँ कि वो किस तरह से मेडिसिन लेता है। तो डॉक्टर ने दवाई लिखाया है तो मैं आप लोग को भी शेयर कर रही हूँ। इस कटोरे में मैंने ये हल्का गर्म पानी डाल रहा हूँ, इसमें मैंने ये दवाई डालना है। बेबी को बुखार मतलब सर्दी होता है तब उनको सीधा दवाई देने से क्या है और ज़्यादा ठंड लग जाता है, तो इसलिए इसके ऊपर मैंने दवाई थोड़ा डालना है। और इस गर्म पानी से क्या है थोड़ा नॉर्मल वार्म हो जाता है, ताकि बेबी को खाने से भी वापस खांसी नहीं हो। सीधा ठंडा देने से क्या है बेबी को खांसी हो जाता है और ज़्यादा अच्छा होने की वजह से और ज़्यादा तबीयत बिगड़ जाता है। इसलिए इसमें हल्का गुनगुना पानी के ऊपर मैंने ये डाला है ताकि थोड़ा सा ये नॉर्मल में आ जाए। तो मैं ऐसे करके बेबी को पिला रहा हूँ। डॉक्टर ने कहा ये 15 ड्रॉप्स देने के लिए, 12 ड्रॉप देने के लिए बोला। ये 12 ड्रॉप मैंने इसमें डाला हुआ है। तो इस तरह से बेबी को पिला रही हूँ। इसका थोड़ा पसंद नहीं है लेकिन ये पी लेते उसको पिलाना पड़ता है। अब थोड़ा थोड़ा गैप करके इस तरह से पिला सकते हो अपने बेबी को। और गाइस, ठंडा मौसम में बेबी को हल्की हल्की स्टीम देना बहुत ज़रूरी है। स्टीम देने से क्या बेबी का नाक अच्छा से खुल जाता है। स्टीम तो हम बड़ों के लिए भी अच्छा है, सबको करना चाहिए। और अभी ये फिर से मैंने ले लाया सेकेंड वाला दवाई के लिए। तो इसमें भी मैंने हल्का सा गुनगुना पानी डाला हुआ है। इसके ऊपर से फिर से मैं ये डाल रही हूँ। ये बेबी की नाक के लूज़ हो रहा है उसके लिए है। तो इसमें भी सीधा नहीं दे रही हूँ मैं, थोड़ा सा इसके ऊपर ये डाल रही हूँ ताकि थोड़ा सा हल्का सा नॉर्मल वार्म में आ जाए उसके लिए। क्योंकि बेबी को सीधा ये ठंडा दवाई निकाल के देने से उसको वापस फिर से वो अच्छा ठीक नहीं होता है। तो 2 दिन से मैं ये से कर रही हूँ, मेरा बेबी अच्छे से रिकवरी हो रहा है। तो गैस आप लोग भी ये सब करने से अच्छा है। गैस मैं ये ओवर गर्म करने के लिए नहीं बोलूँ, नॉर्मल एकदम जो नॉर्मल होता है ना वही होना है। गैस आप लोग को ये मेरा टिप्स कैसा लगा, और आप लोग को अच्छा लगे तो प्लीज़ लाइक और सब्सक्राइब तो ज़रूर करना। और फिर बताना कि आप लोग का कुछ आइडिया है तो वो किस तरह से आप अपना बेबी को केयरिंग करते हैं। प्लीज़ कमेंट्स बॉक्स में ज़रूर शेयर करना मेरे को भी। और फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। आप लोग को अपना ध्यान रखें, बेबी का ख्याल रखें। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। बाय बाय।